में उतारने का प्रयास करें। गुरु जी, आज के इस अंक में हम बात करेंगे एक ऐसी समस्या के बारे में जिसका नाम शायद मुझे नहीं जानकारी होगी। नाक हमारी, जो हम सांस लेते हैं, कभी कभी नाक में अवरोध उत्पन्न हो जाता है, जिसे हम डॉक्टर्स को दिखाते हैं कि हमें सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो डॉक्टर्स के द्वारा बताया जाता है कि हड्डी बढ़ गई है और उस हड्डी की वजह से आपकी सांस की जो नली है वो दब गई है, और इसका फिर एकमात्र, सिर्फ एकमात्र इसका उपचार होता है ऑपरेशन। तो सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा, ये किस तरीके का रोग है, इसके लक्षण क्या होते हैं, और क्या सिर्फ ऑपरेशन ही इसका उपचार होता है? देखिए, ऑपरेशन तो किसी भी रोग का परमानेंट इलाज नहीं है, वो तो टेम्परेरी है जी। और उसमें पैसा बर्बाद है, उसमें रोग नहीं घटता। नाक में जो मांस फूलता है वो हड्डी जैसा सख्त हो जाता है, उसको डॉक्टर कहते हैं हड्डी बढ़ गई। हड्डी नहीं बढ़ती कभी भी। अच्छा। हड्डी किसी अंग की नहीं बढ़ती। जहाँ पे जितने प्रयोग हो रहे हैं उतनी वो चलती रहती है। जिसका नजला जुकाम बिगड़ जाता है, नजला ज़्यादा रहता है और अंदर जाके बांस फूल जाता है नाक का, और फिर नाक से सांस नहीं आता तो मुंह से सांस लेते और रात को खराटे आते हैं, सोने वाले को भी परेशान करता है। और ये इस टाइम 100 में से करीब 30% ये रोग है। अब इसका उपचार पूरे संसार के अंदर मेडिकल साइंस में, आयुर्वेद यूनानी में नहीं है। वो क्या करते हैं, या तो हीलर दे देते हैं या ऑक्सीजन लगा देते हैं या स्टीम देते हैं। परमानेंट इलाज नहीं है। स्वस्थ विचार में इसके लिए लहसुन, हींग और देसी कपूर, ये 3 चीजें इतनी प्रभावी हैं कि 3 दिन में तो उसके खराटे बंद हो जाते हैं और उसके नाक का फूला हुआ मांस, जिसको डॉक्टर हड्डी कहते हैं, वो ऐसे बैठ जाता है जैसे जलती अग्नि में पानी डाल के अग्नि शांत हो जाती है। लहसुन का रस निकाल लिया आपने 100 ग्राम। अब इसके अंदर आपने हींग डाल दिया, आपने प्योर हींग 2 ग्राम, और देसी कपूर डाल दिया आपने इसमें 1 ग्राम। अब इसको आप कम से कम 4-6 घंटे धूप में रखना और 2-3 बार इसको हिलाना, फिर इसको छान लेना। परंतु जिस चीज में इसको धूप में रखना उसका रंग नीला होना चाहिए या हरा होना चाहिए। ये 2 रंग काम करते हैं। सफेद रंग में रखेंगे, लाल रंग में रखें, इतना काम नहीं करेगा। बल्कि सबसे अच्छा रहता है इसमें नीला और हरा दोनों बराबर काम करते हैं। अब इसमें से आप 4-4 बूंद नाक में डालें, लंबा सांस लें, तो नाक तो आपका ऐसे खुलेगा जैसे लकड़ी में लोहे को गर्म करके उसमें सुराख कर देते स्किंटों में, ऐसे आपका सांस एकदम खुल जाएगा। जिसके सिर में भयंकर दर्द था उसका दर्द बंद हो जाएगा। जिसको किसी किस्म की मूर्छा थी वो मूर्छा खुल जाएगी। 2 सेकंड से ज़्यादा टाइम नहीं लगता। परंतु ये आपको कम से कम 3-3, 4-4 घंटे बाद 3-4 दिन तक दिन में 4 से 5 बार डालना चाहिए, 1 बार रात को सोते समय। तो सांस तो आपका दूसरे दिन ही नॉर्मल आना शुरू हो जाएगा, खराटे बंद हो जाएंगे और 1 महीने में आपका नाक, जब उस डॉक्टर ने कहा था कि ऑपरेशन करना पड़ेगा, वहाँ जाएंगे तो आपसे वो बार बार पूछेगा आपने किया क्या, कैसे ठीक हुआ है। ये तो बिना ऑपरेशन से ठीक नहीं हो सकता। बिल्कुल। तो मैं उन मरीजों को कहता हूँ कि आपको संकोच करने की जरूरत नहीं। आप बता दें कि भाई हम स्वस्थ विचार आश्रम में गए थे, उन्होंने दवाई नाक में डालने की दी है, ये नहीं पता कि क्या दवाई थी वो। जी। अब इस दवाई का इतना लाभ है
कि नज़ला जुकाम तो ख़त्म होता है। जैसे आपको जुकाम हो गया और आपने इसकी 3-3 बूंद नाक में डाल दी, तो पहले तो आपको बड़ी जोर की छींकें आएंगी और नाक एकदम फ्रेश हो जाएगा। अब जो आपके नाक से पानी बह रहा था, पानी नहीं बहेगा। अब ये आपका जुकाम 24 घंटे में पीला पड़ जाएगा। नाक से भी साफ करेंगे तो पीले रंग की गंदगी आएगी, और खांसेंगे, गले में यदि वो रुका है तो वो भी पीले रंग का निकलेगा। बिल्कुल, ये इसका प्रभाव।